अस्सलाम वालेकुम। मेरी तरफ से आप सबको ईद मुबारक। और ईद ही की मुनासबत से मैं लेकर आई हूँ आज चपली कबाब की रेसिपी। तो चलें मैं स्टार्ट करते हैं। ये कीमा है, आधा कीमा जो है वो बग़ैर चर्बी का है, फैट नहीं है उसमें। और आधा जो है उसमें फैट है, चर्बी वाला है। तो ये 1 किलो कीमा है। ये 2 बड़े अदद प्याज हैं जिन्हें बिल्कुल चॉप कर लिया था बारीक। और ये टमाटर है, ये 3 छोटे टमाटर हैं। और हरी मिर्चें, 2 हरी मिर्चें, इनको भी मैंने फाइनली चॉप कर लिया था। और ये अदरक लहसुन का पेस्ट है 1 टेबल स्पून। और इसमें है कुटी हुई लाल मिर्चें, पिसी हुई लाल मिर्चें, या आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लीजिएगा। सूखा धनिया पिसा हुआ, मैं पिसा हुआ ले रही हूँ। इसमें वैसे कुटा हुआ धनिया डलता है, अगर आप लोगों के घर में इश्यू नहीं है, सब खा लेते हैं, तो आप कुटा हुआ धनिया डालिए। मेरे घर में कुटा हुआ धनिया कोई खाता नहीं है, इसलिए मैं पिसा हुआ डाल रही हूँ। और नमक है, पिसा हुआ ज़ीरा है, इसी तरह कुटा हुआ ज़ीरा आप डालें अगर आपके घर में डाल खाते हैं तो। और अनारदाना है और अजवाइन है। और ये है कच्चा पक्का 2 अंडों का ऑमलेट मैंने बना लिया था। ये बिल्कुल पकाया नहीं है, ये थोड़ा कच्चा पक्का है। और ये है मकई का आटा। मकई का आटा है ये 4 टेबल स्पून है। ये एक्चुअली ये है बाइंडिंग के लिए। और ये हरा धनिया। तो अब चलें इन सब चीज़ों को मिक्स करते हैं। तो सबसे पहले जाएगा कीमा। ये 2 किस्म का कीमा है, तो इसे मैं मिक्स कर लूँगी पहले। अब इसके अंदर चला जाएगा ये प्याज। प्याज डाल के अच्छी तरह गूंदेंगे कीमे को। अब इसके अंदर चला जाएगा ये अदरक लहसुन का पेस्ट। अब इसके अंदर ये सारे मसाले जो मैंने आपको बताए थे वो सब चले जाएंगे। अब इसके अंदर मैं डाल दूंगी ये मकई का आटा। मकई का आटा डाल के फिर इसको अच्छी तरह मिक्स करना है। अब इसके अंदर ये टमाटर और हरी मिर्चें वो चली जाएंगी। और अब इसके अंदर जाएगा ये ऑमलेट। और अब चला जाएगा ये हरा धनिया। अच्छा जी, तो ये सारे इंग्रेडिएंट्स इसके अंदर जा चुके हैं। मैंने इसे अच्छी तरह मिक्स कर लिया है। अब मैं इसको 2 आवर्स के लिए मैरिनेट कर लूँगी। तो फिर मिलते हैं 2 आवर्स बाद। अच्छा जी, मैं कीमा मैरिनेट हो गया, 2 घंटे हो गए। अब बनाते हैं चपली कबाब। तवे में ऑयल डाल लिया। ये एक तरफ से पक गए थे, तो मैंने इनको टर्न कर दिया। अगर आप देखें कि ये कीमा टूट रहा है, तो थोड़ा सा और मकई का आटा डाल दें।
अच्छा, ये वाले पक गए हैं, तो फ्राई हो गए, तो अब मैं इनको साइड पे कर दूंगी। और कबाब बना के डाल देते हैं। पहले वालों में मैंने टमाटर नहीं लगाया था, लेकिन इनमें मैं टमाटर भी इसमें लगा दूंगी, इससे ज़्यादा जूसी हो जाते हैं। अब टर्न कर देते हैं। ये भी टर्न कर लिया। तो ये बन चुके हैं मज़ेदार पेशावरी चपली कबाब। इसे खाइए, इंजॉय कीजिए और ये बनाइए, ये बहुत जूसी बनते हैं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। अल्लाह हाफिज़।